ਰੋਪੜ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪਲੈਨਿੰਗ ਬੋਰਡ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆ ਹਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਢਾਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਹਰਜੋਤ ਬੈਂਸ ਦਾ ਇਹ ਚਾਚਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬੈਂਸ ਦਾ ਪਿਤਾ ਸੋਹਣ ਸਿੰਘ ਉਹਦਾ ਪੇ ਜਾਗਰ ਸਿੰਘ ਦੋਨੋਂ ਆਪਸੀਆਂ ਸਾਧੂ ਹੈ ਪਚਿੱਤਰ ਦਾ ਪਿਓ ਤੇ ਬੈਂਸ ਦਾ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਦਾ ਪਿਓ ਦੋਨੇ ਸਾਧੂ ਹੈ ਇੱਕ ਘਰ ਵਿਆਹ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਆਚਰਨ ਕਰਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੱਚ ਬੋਲਣ ਲਈ ਪ੍ਰੇਰਦੇ ਉਹ ਬੇਈਮਾਨੋ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਰਮ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਸਪੀਕਰ ਤੇ ਚਾਚਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬੈਂਸ ਤੇ ਪਿਓ ਜਿਹੜੇ ਮਸੇਰ ਭਾਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਰੇਲਵੇ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਚੱਲਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਠੇਕੇਦਾਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਸੁਣਨੋਂ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੌਟ ਆਊਟ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਹੈ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਈ ਕਮੈਂਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆ ਰਹੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢੇਰ ਹੈ ਚੋਰ ਹੈ ਇਹ ਸੈਟਿੰਗ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਜੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਰੋਪ ਲੱਗ ਰਹੇ ਆ ਕਿਉਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ 420 ਜਾਂ ਠੱਗਾ ਠੋਰੀ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿੱਤ ਵੀ ਹਾਸਲ ਕੀਤੇ ਹੋ ਚਾਹੇ ਮਾਈਨਿੰਗ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਲੈ ਲਈਏ ਚਾਹੇ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮੁੱਦਾ ਲੈ ਲਈਏ ਅੱਜ ਲੜਾਈ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਤ ਹਾਸਲ ਕਰ ਪਾਓਗੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਗਲ ਵਜਾ ਦਿੱਤਾ ਕਿ 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆਪਾਂ SSP ਦਫ਼ਤਰ ਧਰਨਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕਰਵਾ ਕੇ ਹੀ ਉੱਠਾਂਗੇ ਉੱਥੋਂ ਤਾਂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਮਾਮਲਾ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਧਮਕੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਫਰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ TV ਪ੍ਰਾਈਮ ਤੇ ਮੈਂ ਹਰਕੇਸ਼ ਸਿੰਘ ਰਾਣਾ ਬੀਤੇ ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਆਡੀਓ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਗਰਮਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢੇਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਮੰਤਰੀ ਸਰਦਾਰ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਦੇ ਚਾਚਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰਨਗੇ ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਰੋਪੜ ਦੇ ਵਿੱਚ SSP ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਤ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਸਦੇ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈ ਵਧੇਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢੇਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਜੁੜੇ ਨੇ ਸਰ ਪੰਜਾਬ TV ਪ੍ਰਾਈਮ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਸਰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਗਈ SSP ਨੂੰ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀਗੀ ਸਰਦਾਰ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਦੇ ਚਾਚਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਬਚਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਅਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਈ ਨਹੀਂ ਕੱਲੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਟੀਆਂ ਸਗੋਂ ਜਾਨੋਂ ਮਾਰਨ ਦੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਸਟ ਪਾਰਟੀ ਮਾਰਸਵਾਦੀ ਦਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਸੈਕਟਰੀ ਹੈ ਔਰ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਿਵਾਰਨ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇਣਾ ਅੱਧਾ ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਦਰਖਾਸਤ ਦਿੱਤੀ ਨੂੰ ਮਾਣਯੋਗ SSP ਦੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਿਹਦੇ ਸਿੱਟੋ ਵਜੋਂ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੁੱਚੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਸ ਹੈ ਉਹ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਲੋਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ DC ਤੇ SSP ਦੇ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਦੇ ਘਰਾਓ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਆ ਔਰ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਦਲਾਅ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਇਹ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਅੱਜ ਬੈਂਸ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਪੌਣ ਅੱਧਾ ਮਹੀਨਾ ਬੀਤ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ SSP ਨੇ ਇੱਕ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਡੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਹੈ ਔਰ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਤੱਕ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ ਦਰਖਾਸਤ ਦਿੱਤੀ ਆ ਕੇ ਦੱਸੋ ਅਜਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੂਫ ਹੈ ਉਹ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਬੂਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਕਿ ਆਡੀਓ ਬਚਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਹੈ ਬਚਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਸਾਡੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ 'ਚੋਂ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਸੇਰ ਭਾਈ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਨਕੇ ਵੀ ਮਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਨਕੇ ਵੀ ਮਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਉਹਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਮੋਬਾਈਲ 'ਤੇ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਬਚਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਭੇਜ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਲਓ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਓ ਜਦ ਹੁਣ ਬਚਿੱਤਰ ਸਿੰਘ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਪੱਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੈ ਵੀ ਉਦੋਂ ਰਾਤ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਵੀ ਪਛਾਣ ਹੁੰਦੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਦਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਡਿਟੇਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਹ ਆਪ ਵੀ ਮੰਨ ਰਹੇ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਇੱਕ ਖਬਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ
रोपड़ के जिला प्लैनिंग बोर्ड के चेयरमैन हरमिंदर सिंह ढाए वो कहते हैं कि हरजोत बैंस का यह चाचा ही नहीं है। ये बिल्कुल झूठी गल है। सारे इलाके के लोगों को पता कि बचित्र सिंह का पिता गुरमेल सिंह मजारी ब्याह वा। दूजा पास कैबिनेट मंत्री बैंस का पिता सोहन सिंह उहदा पे जागर सिंह दोनों आपचियां साढ़ू है। बचित्र का प्यो ते बैंस का हरजोत सिंह बैंस का प्यो दोने साढ़ू है। एक घर ब्याह वे सोहन सिंह बैंस ते बचित्र सिंह आपसियां मसेर भाई लगे। जो मसेर भाई लग गया राणा जी तुसी दस दिओ मैनू क्या लग्या। इस करके मैं हैरान है इस पार्टी दे कोलो, हैरान इस गलों भी है कि तुसी सिख धर्म नूं अपनाया वा, तुसी गुरबाणी का आचरण करदे, लोगों नूं सच बोलने लिए प्रेरदे। वो बेईमानो तुसी शरेआम झूठ बोल रहे स्पीकर दे ते चाचा नहीं तो सारे पिंड नूं पता है कि बैंस ते प्यो जिहड़े मसेर भाई है और मसेर भाई का जिहड़ा वह चाचा लगता। फिर हरमिंदर सिंह ढाए वह भी थोड़े लोकली रहिंदे ने, उन्हां नाल भी थोड़ी भाईवाल है, तो फिर उन्होंने अजिहा क्यों सोशल मीडिया से लिख दिता इस तरह का? ये हुण हरमिंदर सिंह जाणा भी क्यों लिखता, हुण उह धोणा चाहते तां बहु लोग थोड़ा धोणगे। सोशल मीडिया से तो बहुत कुछ तुसीं लिखिया करदे आ जिहड़े लोकां दी सच्चाई है। तुसीं रिश्तेदारी नूं मुक्को रोणा जां तूं इन्ना बरियाड़ बणिया वा गालां कढ सकदा हरमिंदर सिंह ही कढा सकदे शह दे रहे। हरमिंदर सिंह मैं कह रहा डट के तुसीं शह दे रहे इस नूं, यह कोई पार्टी का आम पार्टी का कोई लीडर नहीं था हरजो आह बचित्र सिंह जी। यह सिर्फ जदों वोटां च पार्टियां लोगों ने बदला दे नां ते हुण इह जिहड़ा लुट करनी जिहड़े चाहुंदा, इह ठेकेदार है बचित्र सिंह अपने आप नूं कहांदा। पंजाब दे PWD विभाग ने इहदा लसंस है जिहड़ा 2013 दे विच कैंसल करता वा। इह जे ठेके लैंदा तां हिमाचल दे विच लैंदा, पंजाब च ठेके नहीं लै सकदा। और अज जिहड़े इन्हां ने अन्नी लुट है जिहड़ी है वह मचाई है माफिया के तौर पर, माइनिंग माफिया कर रहे है, ये शराब के धंधे कर रहे हैं, ये खैरां के धंधे कर रहे हैं, इन्हां दी सट्टे वालियां नाल सांझ है, कोई भी जिहड़ा काम है वह नहीं छड़ रहा। मैं तो हैरान है राणा जी, जे इलाके च कोई ठेकेदार काम करता उहनूं फोन करके कहिंदे वी साडा ट्रैक्टर लवा दे, साडी मशीन लवा दे, किहड़ी जगह लवा दे वी काम करने नूं, जिथे भी कोई ठेकेदार काम करता उत्थे इह आपणियां जिहड़ियां मशीनां अपने ट्रैक्टर वो लवाना चाहते। वो बाकी दे लोकां नूं इलाके दे लोकां नूं ढिड नहीं लग्या वा, साडे गरीबां दे पोत आ जिहड़े उहनां दे ट्रैक्टर लवाओ, सगों अपने जिहड़े आ लवाया करदे। तुहानूं लगदा है कि जिदां हुण रेलवे दा प्रोजैक्ट भी साडे इत्थे चलिया होया है, उत्थे जिहड़ा ज्यादा रुजगार है इन्हां दे जिन्ने भी ठेकेदार है उहनां नूं? मैं तुहानूं क्लीयर करती गल वी इह सारा कुछ अपना दबा ते जिहड़ा कराया करदे, इत्थों तक वी इह कहिंदे रेता वी साते लै लो, बजरी वी साते लै लो। इक जिहड़ी आम आदमी पार्टी दे जिहड़े खोपीए आगू है यह माफिया के तौर पर जोड़ा काम है वो कर रहे हैं। सरकार से दबा है, SSP कोई बच्चा नहीं है, कोई न्याणा नहीं है, अफसर है, लेकिन उन्होंने नहीं पता भी एक बंदे खिलाफ जी है कार्रवाई करनी चाहिए। जी दरखास्त मेरे को आई है मैं यदा कोई निपटारा करा, जे SSP साहब 15 दिन निपटारा नहीं कर सकते तो थाने के हालात क्या होने, वो तो अगे नालों भी भैड़े होने थाने के हालात। पर कितने ना कितने भी सुनो मिलेगा कि थोड़ा उन्होंने सॉर्ट आउट मुक गया है, कोई थोड़ी सैटिंग हो गई है इस तरह की? एक तो यह गल मैं स्पष्ट कर देनी चाहता कि सानू खरीदने वाला अजे दुनिया के विच कोई पैदा नहीं होया। यह बचित्रू तित्रू साढ़े वास्ते कुछ नहीं है, असी सानू कोई खरीद नहीं सकता, ये लोग अजे बिक सकते हैं, इन्होंने सुपने आते बिकन दे। इस करके सरजीत सिंह ने जो भी फैसला करना वो 13 तरीक नूं होगा, साडी किसी नाल परसनल लड़ाई नहीं हैगी, साडी लड़ाई राजनीति तौर पर लड़ाई हो सकती है, पर आह जिहड़ियां गालां कढ़णियां किसी नूं भद्दी शब्द कल्ली मैनूं मेरे नाल नहीं हैगा, आ नंगली भी होया, आ ट्रक यूनियन च जदों इन्हां ने अपने बंदियां दा कब्जा कराया उत्थे मेरे ट्रक मालकां नूं इह डरांदे सी, धमकियां दिंदे सी नजिठण दीआं। एक होर रिश्तेदार ने मास्टर गुरनैब सिंह नूं कढ़ियां, होर भी इह लगे वे बड़े पोल है जिहड़े इन्हां दे छेती जिहड़े खुल्लणे है, क्योंकि इन्हां दा इक धंधा बण गया वी जिहड़ा यार साडे खिलाफ़ बोलदा उहनूं दबा दिओ। सो असीं जिहड़े आ दबण वाले नहीं है, इन्हां दे लोभ लालच च फसण वाले नहीं है। मैं इन्हां दे भी जिहड़े करिंदे साडे कोल आउंदे आ वी समझौता कर लो जी, ऐं कर लो, गलती मन लो, मैं उन्होंने भी कहना चाहता कि तुसी भी कुछ अकल करो। जदों मैं 4 महीने दे रखे कि मेरे रिश्तेदारियां है, ये गालां जिहड़ियां ना बचित्र दी सुन सकदा, ना बचित्र दी मां सुन सकदी, ना भैण सुन सकदी, ना धी सुन सकदी है, कोई भी गालां जिहड़ा इह इदां दीआं कढ़ियां नहीं सुन सकदियां। जे अज किसी नूं कोई शर्म होवे परिवार के मैंबर नूं, कुछ इंसानियत तौर पर लोगों च रहण दा हर्ज होवे तां उह कह सकदे कि सरजीत सिंह तेरे नाल बहुत माड़ी कीती है, लेकिन आम आदमी पार्टी का कोई भी आगू जिहड़ा कहण लई तैयार नहीं है। सुजीत सिंह जी जदों
खबर लगती है तो कुछ कमेंट भी आते हैं, कुछ पॉजिटिव आते हैं, कुछ नैगेटिव आते हैं, चलता रहता है। पर उसके विच कई कमेंट इस तरह के आ रहे हैं जिस दे विच कह रहे हैं कि सुरजीत सिंह ढेर है या चोर है, ये सैटिंग कर लेंदा है, मतलब जो इस तरह के आरोप लग रहे हैं, क्यों लग रहे हैं फिर थोड़े ते? असी छाती ताण के कहिंदे आ कि पुलिस थोड़ी सरकार थोड़ी, साढ़े जे एक भी सौदेबाजी का दस दौ ला दौ इल्जाम जिहड़ा लाना तुसी, सौदेबाजी बेईमानो तुसी करदे आ। धंदियां पर जिथे दो नंबर के धंधे होंगे उत्थे तुसी जाण लगे है, जिथे चोरी करनी उत्थे तुसी जा रहे है। इस करके सुरजीत सिंह होरी तां हमेशा विरोधी पार्टियां च रहे है, और मेरी पार्टी मैं ये भी दस दम 1986 तो मैं एक ही झंडे च कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के झंडे के थले है। मैंने बथेरे लोभ लालच दिते सरकार ने कि आ जा साडे च आ जा, असी नहीं गए, ये करते हैं पिछली बारी किसी होर पार्टी नाल ते ऐश की होर ते उहदे पहला होर ते, इन्हां दा धंधा जिहड़ा वह वधिया चलिया वा। सोशल मीडिया से मैं हैरान है कि सोशल मीडिया से वो लोग इन्ने गंदे कमेंट करते हैं भी, उन्होंने भी धियां भैन बच्चिया है भी वह सुन नहीं सकदियां, पढ़ नहीं सकदियां, जो इन्ने गंदे कमेंट करते हैं। इस करके सोशल मीडिया वाले असीं नहीं जाते, असीं लोगों से जाते हैं, लोगों को लामबंद करते हैं कि इलाके के अंदर जी राणा जी गैर कानूनी माइनिंग है जी, जी 50-50 फुट हो रही है, और इन्हों के सरगाने जोड़े कर रहे हैं, असी वो खिलाफ लड़ाई लड़ते हैं। तो असी जोड़ा कोई भी एक पैसे का भी कोई इल्जाम मेरे से ला दें तो मैं मान जाता, मैं ललकार के कहना लोगों को कि जाओ थाने के सुरजीत के खिलाफ एक परचा दर्ज करा के दस दौ, फिर थोनों मना गए। असी थोड़े उत्ते इस तरह का 420 या ठगा ठोरी का कोई मुकदमा दर्ज होया अजे तक? यह जाए थाने च देखा है भी ठगा ठोरी का, तेरी गल सही है राणा जी, देख रहे थाने च उत्थे एक किताब होती है उसके पर लिखा हुआ है मेरे खिलाफ होए है जिहड़े लोगों की खातर लड़दे हैं परचे दर्ज होए। अज भी साडा असी फीसां दे जो लॉकडाउन दे विच प्राइवेट स्कूलों वाले इलाके चों जिहड़े फीसां लै रहे सी जदों बच्चे स्कूल नहीं गए वो फीसां वसूल रहे सी, असी उहदे खिलाफ अंदोलन लड़िया और इलाके के करोड़ों रुपये जिहड़े असी है वो इलाके के लोगों के बचाए। मैनेजमेंट नाल मैनेजमेंट नूं कहा कि ये गरीब लोग है जदों इन्हां दे बच्चे स्कूल नहीं गए असी जिहड़ी फीस है नहीं देनी, वो परचा मेरे के खिलाफ है, मेरे एक साथी दे भी नंगल दी अदालत च चल रहा, दो परचे मेरे ते आनंदपुर दी अदालत च चल रहे हैं। पर भाई राणा जी ये सोहन सिंह बैंस दस दे तो किहड़े परचे दर्ज हो गए, ये 400 ठगी दे मारे पे जालियां आरसी बनाईयां वा, ये परचे जिहड़े वो दर्ज होए हुए है। इस करके साडा रिकॉर्ड साफ है, जिथे मर्जी जद मर्जी घटा गए लोग देख लैन। चलो चलते चलते हुण गल करदे आं 13 तरीक दी, की रणनीति आ हुण तुहाडी 13 तरीक नूं, किहदा किहदा तुहानूं साथ मिल रहा है, किवें संघर्ष किया जाएगा उत्थे? 13 तरीक नूं सानूं पंजाब दे लोकां दा समर्थन मिलिया, जिन्नियां मजदूर जथेबंदियां, जिन्नियां किसान जथेबंदियां, जिन्नियां मुलाजम जथेबंदियां, जिन्नियां राजनीतिक पार्टियां भाजपा अकाली दल कांग्रेस बसपा ते कम्युनिस्ट पार्टियां ने सारियां ने मैनूं जिहड़ा है वह समर्थन दिता है। मैनूं बड़ी माण महसूस होया कि कांग्रेस पार्टी के बहुत बड़े लीडर सुखपाल सिंह खहरा जी ने जिहड़ा हाँ का नारा मारिया, और उन्हें कहा कि मैं पिंडां दे विच आऊँगा, मैं बकायदा तौर पर जिथे नजायज़ माइनिंग हुई है मैं सारा कुछ देखूंगा, सानू कुछ आस बजी है कि साढ़े इलाके की हुण जिहड़ी सुनाई है वह होनी है, जिहड़ी गैर कानूनी माइनिंग है सारियां धज्जियां डाक है प्रशासन की मिली भुगत नाले करदे है वह ते कुछ रोकथाम है जिहड़ी वह लगेगी। सो बिक्रमजीत सिंह जी मजिठिया भी उन्हां दा भी फोन आया, सुखपाल खहरे होरी भी उदों जे आ रहे हैं, हो सकता इन्हों कांग्रेस पार्टी के जो होर लीडर है प्रताप सिंह बाजवा जी वो भी आ, साढ़े कम्युनिस्टा के लीडर तो आ ही रहे। सुरजीत जी जे असी गल करिए हमेशा ही लोगों की लड़ाई लड़ते रहे हो, जित भी हासिल किए हो, चाहे माइनिंग का मुद्दा लै लीए चाहे जो मर्जी मुद्दा लै लीए, अज लड़ाई थोड़ी अपनी है तो हूँ थोड़ा लगता है कि उस जित हासिल कर पाओगे? ये लड़ाई मेरी नहीं हैगी, ये गाला जो सुनता उदियाँ ही है ये, इस करके लड़ाई सारे लोगों की बनी है, ये इकले इकले की लड़ाई बनी है, मेरी लड़ाई नहीं है कि ना असी कभी अपनी लड़ाई लड़ते हैं, ये लोगों की लड़ाई है। लोगों को लग्या कि ये जो लोग बदमाशी कर रहे हैं, ये लोग जो बुरशागर्दी इलाके कर रहे हैं, ये लोग जो गुंडागर्दी कर रहे हैं, वो सानू सुरजीत सिंह ढेर नाल जिहड़ा खड़ना चाहिए। मैं एक नहीं घोल लड़े, असी जो संघर्ष करते हैं जो दरिया से बह जाते फिर असी जित प्राप्त करके ही निकलते, इस करके जी हुण असी 13 नूं दरिया से बैठना है तो असी जित प्राप्त करके ही निकलना, ये साढ़े वास्ते कुछ नहीं, कम्युनिस्ट पार्टियां बहुत बड़ियां कम्युनिस्ट पार्टियां दुनिया दियां कम्युनिस्ट पार्टियां। तो जो तुम बिगुल बजा दिता कि 13 तरीक नूं आपां SSP दफ्तर धरना देवांगे, मामला दर्ज करवा के ही उठांगे उत्तों, तो इस समय के विचकार थोनों कदे ये नहीं बोलिया कि तू मामला वापस ले ले जां
किसी तरह की कोई धमकी या कोई ऑफर दिता? नहीं, मैनू ये नहीं है, पर इन्हां दे बंदे आ जिहड़े आंदे आ साडे कोल भी मेरे होर साग संबंधियां पार्टी वाले कोल जांदे आ भी तुसीं बैठ के गल नूं मुका लो, असीं उन्हां नूं कहिंदे वी चार महीने तुहानूं दे रखे, हुण जिहड़ी गल होणी आ उह 13 नूं होणी आ। ਬਚਿੱਤਰ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਪਰਸਨ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ, ਬਚਿੱਤਰ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਆ ਜਾਵੇ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਕਹਿ ਜਾਵੇ ਸਾਡੀ ਲੜਾਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬਚਿੱਤਰ ਨੇ ਉਦੋਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਚਿੱਤਰ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ? ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੋ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਵੀ ਕਿਆ ਲੈਣਾ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਇੰਨੇ ਗੰਦੇ ਹੋਣ ਉਹ ਯਾਰੋ ਇਹ ਗਾਲਾਂ ਕਿਤੇ ਸੁਣੀਆਂ? ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਗੁਰਮੇਲ ਸਿੰਘ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਿਸਾਨੀ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਪੂਰਾ ਸਰਗਰਮ ਰਿਹਾ ਔਰ ਦਿੱਲੀ ਵੀ ਗਿਆ, ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਵੀ ਗਿਆ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਅਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਔਲਾਦ ਹੈ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਵੀ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸੱਤਾ ਦੇ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਗਲਤਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਚੱਲੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਸਿੱਖ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਆਦੀ ਹੋ ਗਏ ਹੈ, ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਲਾਮਤਾਂ ਉਹ ਚਿੰਬੜ ਰਹੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਮਾਨ 'ਤੇ ਜੱਗ ਜ਼ਾਹਰ ਹੋ ਜਾਣੀਆਂ। ਤੇ ਇਹ ਸੀਗੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਢੇਰ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਪੂਰਾ SSP ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸ ਪ੍ਰਕਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਨੇ, ਸਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਆਡੀਓ ਜੋ ਬੀਪ ਲਗਾਏ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਵਾ ਸਕਦੇ, ਬੀਪ ਲਗਾ ਕੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਆਡੀਓ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਤੇ ਵੀ ਵਿਖਾਈ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੰਦੀਆਂ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਕਿੱਥੇ ਦੀ ਨੈਤਿਕਤਾ ਹੈ? ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ SSP ਦਫ਼ਤਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ 13 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਲੀਕਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਏਗਾ ਕਿ 13 ਤਰੀਕ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਹੋ ਪਾਏਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਘਰਸ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਗੁਲਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਰਕੇਸ਼ ਰਾਣਾ, ਪੰਜਾਬ TV ਪ੍ਰਾਈਮ, ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ।